अब हम इंसान इस धरती पर आराम से रह सकते हैं क्योंकि हमारे पास बिल्डिंग्स है, फैक्ट्रीज है, मॉल्स है, इंफ्रास्ट्रक्चर्स है। हा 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 हा। अब मैं ये सब ट्री कट करके यहाँ पर हाईवे बनाऊंगा। है जो लहू मेरा बहता चला, देखो जुनून मेरा कहता चला। ख्वाबों का खामखा जो बहता चला। I am a tree. I give you fruits. I am a tree. I give you